चलिए, व्हाट इज योर नेम? आप कौन सा क्लास में पढ़ते हैं? आपका विद्यालय का नाम बताइए तो बुआ। चलिए, तो आज क्या पढ़ाइएगा आप? फोनी साउंड ऑफ ए। आप उसको पढ़ लीजिएगा अच्छा से, पक्का? चलिए पढ़ के सुना दीजिए। हाँ, वेरी गुड, ताली मार दो। आयुष बहुत सुंदर सुना दिए आप। और उसको हम कैन बोलते हैं, सैन नहीं बोलते। वहाँ पे आप सैन बोलिए, कैन होता है। कैन कहाँ है बताओ तो? कैन, हाँ उसको कैन बोलेंगे। अब फैट कहाँ है? फैट, फैट मीन्स क्या होता है? और गेट कहाँ है? गेट, गेट मीन्स क्या होता है? वेरी गुड। अब फैन कहाँ है? फैन, फैन मीन्स क्या होता है? कैट कहाँ है? कैट, कैट मीन्स क्या होता है? अब बताइए फाड़, फाड़ कहाँ है? फाड़, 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 हाँ फाड़ मीन्स क्या होता है? क्या? कस के बोलिए। वेरी गुड। अब मे मीन्स क्या होता है? वाह। अब वे कहाँ है? वे, वाह। लेट कहाँ है? लेट, लेट, लेट बोलिए, लेट, हाँ वेरी गुड। और डेट कहाँ है? डेट, डेट मीन्स क्या होता है? डेट मीन्स, वाह, ताली मार दो इसके लिए। वेरी गुड। चलिए बहुत अच्छा, आ जाइए।